बारिश तब होती है जब हवा में मौजूद वाटर वेपर ठंडी होकर बूंदों में बदल जाती है और जमीन पर गिरती है। चलिए समझते हैं। पहला, सूरज की गर्मी से समंदर या नदी का पानी गर्म होकर भाप बन जाता है। इसे वाष्पीकरण कहते हैं। दूसरा, ये हल्की भाप गर्म हवा के साथ ऊपर उठती है। तीसरा, ऊपर जाकर ये भाप ठंडी हवा से मिलती है और धूल के कणों पर चिपक कर बादल बनाती है। चौथा, फिर बादलों के अंदर बूंदें आपस में टकराती हैं, जुड़ती हैं और भारी हो जाती हैं। पांचवा, जब बूंदें बहुत भारी हो जाती हैं तो गुरुत्वाकर्षण उन्हें नीचे खींच लेता है और बारिश होने लगती है। देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं।